नमस्कार, मैं मानसी यादव आपके साथ न्यूज फ्लैश से बढ़ते हैं आज की ताजा खबरों की ओर। ग्राम पंचायत हमीरपुर में तेज आंधी तूफान और बारिश से कई घरों को नुकसान पहुंचा। सरपंच गीता देवी जाट ने बताया कि काचरिया अंबेडकर कॉलोनी में राजेश वर्मा के मकान की दीवार गिरने से टिन शेड टूट गया, जिससे भूसा और चारा बारिश में खराब हो गया। मोंगिया ढाणी में राजू लाल ने कच्चे मकान की छत उड़ गई और टिन शेड बिखर गया। आंधी के चलते शादी समारोह के टेंट भी उड़ गए, जिससे लोगों को भारी परेशानी उठानी पड़ी। शाम 7 बजे तक रिमझिम बारिश जारी रही।